हेलो एवरीवन, वेलकम टू फार्मा एड। सो आज जो टॉपिक मैं पढ़ाऊंगी हमारे ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का, पहली बात तो ये टॉपिक है डी फार्म फर्स्ट ईयर एंड बी फार्म फर्स्ट ईयर का टॉपिक है। ओके, सो इसको मैं पढ़ा क्यों रही हूँ, क्योंकि अभी जो हमारा आएगा दैट इज अ कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स, हम फार्माकोलॉजी में पढ़ेंगे। तो कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स में कुछ हमारे ऐसे टॉपिक्स आएंगे जैसे कि डीपोलराइजेशन, रीपोलराइजेशन। सो वो टॉपिक हमको थोड़ा पढ़ने में इजी हो जाएगा अगर हम हार्ट का कंडक्शन सिस्टम पढ़ेंगे तो। ओके, सो अब कंडक्शन सिस्टम क्या है, और इसमें मैंने दो टॉपिक कवर किए हैं। एक मैंने कवर किया है कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट, एक मैंने कवर किया है हार्ट साउंड्स। ठीक है, तो सबसे पहले हम समझते हैं कंडक्शन सिस्टम है क्या। कंडक्शन सिस्टम है एक ऐसा सिस्टम जो हमारे पूरे हार्ट में एक इम्पल्स को प्रोपोगेट कर रहा है। प्रोपोगेट का मतलब कि आप ऐसे समझ सकते हैं कि उसको ट्रांसपोर्ट कर रहा है, या पूरे हमारे हार्ट में जो इम्पल्स है उसका ट्रांसमिशन हो रहा है। यानी कि इम्पल्स इन द सेंस हम कैसे समझें, सिंपल से एक एग्जांपल है कि हम स्विच ऑन करते हैं, स्विच ऑन करते ही हमारे घर में लाइट जलने लगती है, फैन जो है वो स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो आखिर वो जो फैन स्टार्ट हुआ वो कैसे, हमने एक स्विच ऑन किया, यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो वायर्स के थ्रू रन होकर के हमारे मेन, जो आप बोल सकते हैं मेन स्पॉट तक गई। तो आखिर जो इलेक्ट्रिसिटी रन हो रही है वो किसी चैनल के थ्रू हो रही है, किसी वायर के थ्रू हो रही है, राइट। सेम वही वही सेम सिस्टम है हमारे इस हार्ट में, उसी को हम बोलते हैं कंडक्शन। तो इलेक्ट्रिसिटी भी क्या हो रही है, वो कंडक्ट हो रही है, किसमें, वायर्स में। और कौन क्या कंडक्ट हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी। तो सेम वैसे ही हमारे हार्ट में कंडक्शन सिस्टम है। अच्छा, इस कंडक्शन सिस्टम का रोल क्या है कि हार्ट में एक कॉन्टिन्यूअस बीट प्रोड्यूस करना, हार्ट में कॉन्टिन्यूअस कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन करना। आखिर लेकिन ये कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन क्यों जरूरी है, फॉर द पंपिंग ऑफ ब्लड। ब्लड को पंप करने के लिए, भाई हमारी बॉडी में जो ब्लड सर्कुलेट होता रहता है ना, उस ब्लड को पूरी बॉडी में सर्कुलेट होने के लिए एक फोर्स चाहिए, है ना। जैसे हमारे घर में अगर पानी है तो उसको प्रेशर से आने के लिए एक मोटर चाहिए होती है, वो मोटर क्या करती है, उसको एक फोर्स देती है ताकि वो आसानी से जितनी भी हमारी पाइपलाइन है उसमें स्प्रेड हो सके। सेम वही काम हमारा हार्ट करता है। हार्ट क्या करता है कि एक फोर्स जनरेट करेगा, ठीक है, और वो फोर्स क्या करेगा कि हमारी जो भी ब्लड है वो हमारी आर्टरीज में उस फोर्स से स्प्रेड होगा। सो यहाँ पे हार्ट हमारा एक पंपिंग सिस्टम है जो कि ब्लड को पंप करता है। लेकिन वो पंपिंग के लिए क्या जरूरी है, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। यानी कि हार्ट में जब तक कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन नहीं होगा, हार्ट ब्लड को पंप नहीं कर पाएगा। कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन मतलब सिस्टोल, आप बोल सकते हैं रिलैक्सेशन मतलब डायस्टोल। तो वो कॉन्ट्रैक्शन और एंड रिलैक्सेशन कहाँ से आता है, वो आता है हमारे कंडक्शन सिस्टम से। यानी कि ये एक ऐसा सिस्टम हमारे हार्ट में जो हमारे हार्ट में एक इम्पल्स को प्रोपोगेट कर रहा है या ट्रांसफर कर रहा है, जिसकी वजह से हमारे हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन जो है वो जनरेट हो रही है। सिंपल सी बात ये है, यानी कि इस पूरे हार्ट को दो चीजें करनी, क्या करनी है, एक करना है कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है, और एक करना है रिलैक्सेशन। तो ये दोनों ही काम करने के लिए हमें क्या चाहिए, एक इम्पल्स चाहिए। जैसे कि हमें लाइट जलाने के लिए एक स्विच चाहिए, स्विच क्या हो, जिस स्विच से क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी रन करेगी। तो वैसे ही हमें कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन करने के लिए हमारे हार्ट में एक इम्पल्स चाहिए, जो इम्पल्स हमारे हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स करे, यानी कि उसको एक पंपिंग स्टेशन बनाए। हम जैसे ब्लड को अगर पंप करना है तो हार्ट का एक पंपिंग स्टेशन बनाए, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन करे। तो आखिर वो इम्पल्स आती कहाँ से है, और ये जो इम्पल्स पूरे हमारे हार्ट में स्प्रेड होती है, इसी सिस्टम को हम बोलते हैं कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट। यानी कि ऐसा सिस्टम जो हमारे हार्ट में इम्पल्स को ट्रांसमिट या ट्रांसफर करने का काम करता है, या बोल सकते स्प्रेड करने का काम करता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, कंडक्शन सिस्टम। हम लिख भी सकते हैं द सिस्टम that transmit impulse to the heart chambers, किस लिए, फॉर कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन, फॉर कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। तो ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, कंडक्शन सिस्टम। दैट सिस्टम इज कॉल्ड कंडक्शन सिस्टम।
ठीक है। तो अब ये सिस्टम है, तो जाहिर सी बात है सिस्टम क्या होता है, कई सारी चीजों से मिलकर के बनता है, अकेले सिस्टम कभी नहीं बनता है। तो सिस्टम है, इट मीन्स कि इसमें कई सारी चीजें इन्वॉल्व होंगी। क्या क्या इन्वॉल्व होगा? सबसे पहले इसमें बेसिक जो चीज होगी, सबसे कुछ इंपॉर्टेंट हमारे पार्ट्स हैं, जैसे पहला है हमारा एसए नोड। एसए नोड ये हमारा क्या है, ये कंडक्शन सिस्टम के पार्ट्स हैं। इन्हीं पार्ट्स के थ्रू कंडक्शन सिस्टम बनता है और हमारे पूरे हार्ट में कंडक्शन जो है वो स्प्रेड हो रहा है। मैं अभी भी, कंडक्शन क्या है, एक इम्पल्स है, एक इलेक्ट्रिसिटी है, वो इलेक्ट्रिसिटी जो हमारे हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स करती है। ठीक है, और क्यों जरूरी है कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन? ब्लड को पंप करने के लिए। सो वो कंडक्शन सिस्टम के हमारे पार्ट कौन कौन से हैं? एसए नोड। दूसरा, एसए नोड का पूरा नाम क्या है? साइनो आर्टरियल नोड। अब ये नाम ऐसे क्यों पड़ा है ये भी हम डिस्कस करेंगे आगे। दूसरा क्या पार्ट है जिसको हम बोलते हैं एवी नोड। एवी नोड का फुल फॉर्म क्या है? आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड। आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड। तीसरा क्या पार्ट होता है हमारा? दैट इज अ बंडल ऑफ हिस। बंडल ऑफ हिस। फोर्थ क्या पार्ट होता है हमारा? दैट इज द परकिंजे फाइबर्स। परकिंजे फाइबर्स। ये कुछ पार्ट है हमारे कंडक्शन सिस्टम के, इन्हीं पार्ट्स के थ्रू हमारे हार्ट में कंडक्शन होता है। अब ये हम देख लेते हैं कि ये पार्ट्स हमारे हार्ट में कहाँ कहाँ लोकेटेड है। सबसे पहले हम बात करते हैं एसए नोड की। एसए नोड कहाँ लोकेटेड होता है? ये मैंने हार्ट का डायग्राम बनाया है यहाँ पे, शायद आपको समझ में आ जाए। 4 चैम्बर्स होते हैं हमारे हार्ट में। कौन कौन से? हार्ट को अगर हम पहले 2 पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक होता है हमारा राइट पार्ट, एक होता है हमारा लेफ्ट पार्ट। ठीक है ना? राइट पार्ट हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेगा, यानी कि इस पार्ट में हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, यानी कि CO2 वाला ब्लड, वो ब्लड जो वीन्स लेकर के आ रही हैं, इस पार्ट में हमेशा CO2 वाला ब्लड रहता है। लेफ्ट पार्ट जो होता है हमेशा इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, यानी कि वो ब्लड जो लंग्स से प्योर है वो आ रहा है, एंड जो अब सेल्स में जाना है। तो दोनों जो हमारे चैम्बर्स, दोनों राइट और लेफ्ट पार्ट जो है आपस में मिक्स नहीं होते, इनका ब्लड कभी मिक्स नहीं होता है। तो अब यहाँ पे 4 चैम्बर्स होते हैं हमारे हार्ट में। कौन कौन सा? एक होता है राइट आर्ट्रियम, फिर एक होता है हमारा राइट वेंट्रिकल। ऊपर जो होता है आर्ट्रियम होता है, नीचे क्या होता है? वेंट्रिकल होता है। आर्ट्रियम हमेशा वेंट्रिकल से स्मॉल होता है। फिर आती है हमारी बात लेफ्ट आर्ट्रियम की। लेफ्ट आर्ट्रियम के जस्ट नीचे क्या होता है? लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल हमारे दोनों वेंट्रिकल्स क्या होंगे? लार्ज होंगे इन साइज में, और आर्ट्रियम क्या होंगे? साइज में स्मॉल होते हैं। इतनी बात हमें पता है। ठीक है, तो अब हम ये देख लेते हैं कि जो हमारा कंडक्शन सिस्टम है, इसके जो पार्ट्स हैं वो हमारे हार्ट में कहाँ कहाँ लोकेटेड होते हैं। सबसे पहले देखिए, मैंने यहाँ पे एक नोड बनाई है। ये क्या है? नोड है। ठीक है, जैसे कि नोड्स आपने देखी होंगी कि आगे एक बल्ब शेप का एक होता है, उसी को हम नोड बोल रहे हैं। तो एसए नोड, एसए नोड का पूरा नाम क्या है? साइनो आर्ट्रियल नोड। ये कहाँ लोकेटेड होगी? ये हमारे राइट आर्ट्रियम में जो ये वॉल है ना, इस वॉल में लोकेटेड होगी। इसको हम बोलते हैं एसए नोड। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, दैट इज कॉल्ड एसए नोड। ठीक है, फिर आती है बात हमारे एवी नोड की। एवी नोड क्यों है? आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड इसका फुल नेम है। आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड का मतलब क्या? ऐसी नोड जो, ये क्या है हमारे आर्ट्रियम, ये क्या है हमारे वेंट्रिकल्स, यानी कि आर्ट्रियम एंड वेंट्रिकल्स के बीच में जो सेक्शन है ना, उस वहां पे पाई जाती है, उसको हम बोलते हैं आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड। ठीक है, फिर आता है हमारा बंडल ऑफ हिस। बंडल ऑफ हिस क्या है? जब ये आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड जो है, जब दोनों वेंट्रिकल्स हमारे, एक हमारा राइट वेंट्रिकल है, दूसरा हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है। ठीक है, तो बीच में ना एक सेप्टम जैसा स्पेस होता है। अब ये जो हमारी आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड है, ये क्या है? एक तरह से ब्रांचेस हैं, ऐसा समझिए कि वायर्स हैं, ब्रांचेस हैं, जो आधी जिसमें की ब्रांच जो है वो इधर चली गई है, आधी ब्रांच जो है वो इधर आ गई है। तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं बंडल ऑफ हिस। ये एक वायर बंडल है, वायर्स के बंडल है, जो कि आधा बंडल इधर चला गया है, आधा बंडल इधर आ गया है। तो यहाँ पे तो कॉमन आती है वायर, लेकिन उसके बाद यहाँ पे मिडल सेक्शन में दोनों जो हमारे वायर्स हैं, आप बोल सकते हैं, वो डिवाइड हो जाते हैं, आधे इधर एंड आधे इधर, कुछ इस तरीके से। ठीक है, ये बीच में, तो ये हमारा राइट बंडल होता है, ये हमारा लेफ्ट बंडल होता है, ये दोनों पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं। ठीक है,
यहाँ तक हमारा क्या है, बंडल ऑफ हिस, यहाँ तक ये हमारा राइट बंडल है, ये हमारा लेफ्ट बंडल है। उसके बाद आता है हमारा फोर्थ पार्ट, दैट इज कॉल्ड परकिंजे फाइबर्स। परकिंजे फाइबर्स का रोल क्या है कि ये अराइज तो होते हैं बंडल ऑफ फाइबर से ही, बंडल ऑफ हिस से ही, लेकिन ये क्या होते हैं कि जो हमारा हार्ट का एपेक्स वाला पोर्शन है ना, ये एपेक्स जो नुकीला पार्ट होता है हार्ट का सबसे नीचे वाला, इस पोर्शन को हम बोलते हैं एपेक्स। एंड ये एपेक्स से होती हुई दोनों तरफ के जो वेंट्रिकल है ना, ये राइट वेंट्रिकल या लेफ्ट वेंट्रिकल, तो दोनों तरफ के जो हमारे वेंट्रिकल है ना, इनके बीच में आप बोलते मायोकार्डियम जो वॉल है, ठीक है, इसके बीच में जो स्पेस है, इस स्पेस में स्प्रेड हो जाती है कौन, परकिंजे फाइबर्स। यानी कि ये फाइबर्स एक तरह से वायर नेटवर्क बीच में से स्प्रेड होकर दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, तो बंडल ऑफ हिस होते हैं। एंड देन फिर ये दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स की वॉल पे एनक्लोज होने लगते हैं, और साथ ही साथ नीचे जो हार्ट का एपेक्स है वहां पे भी होते हैं। तो इसका रीजन क्या है, क्यों होते हैं ये बेसिकली हमारे हार्ट में जो वेंट्रिकल्स होते हैं ना, इनकी वॉल काफी मोटी होती है, ठीक है, एज कंपेयर टू आर्ट्रियम। तो अब वॉल मोटी है तो इट मीन्स उनमें इम्पल्स भी ज्यादा चाहिए होगी, यानी कि उनको वायर या इलेक्ट्रिसिटी भी ज्यादा चाहिए होगी सिग्नल लेने के लिए। मतलब उनकी वॉल्स इतनी मोटी है, उनको पता ही नहीं चलेगा कि कॉन्ट्रैक्ट करना है, तो वो सिग्नल पूरा तरीके से इनकी वॉल में स्प्रेड हो जाए, इसलिए परकिंजे फाइबर जो होते हैं दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स की वॉल के पास तक इजीली स्प्रेड होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, बंडल ऑफ हिस, ये यहां तक मैं लिख देती हूँ, यहां तक है कम से कम, ठीक है, क्या है, बंडल ऑफ हिस, ठीक। और ये वाले जो है हमारे जो दोनों वेंट्रिकल्स की वॉल पे अटैच हैं, इनको हम बोलते हैं परकिंजे फाइबर्स, परकिंजे फाइबर्स, ठीक। अब एक एक करके हम समझते हैं कि इनका रोल क्या है और हमारे हार्ट में कंडक्शन सिस्टम कैसे होता है, किस तरीके से हमारे हार्ट में कंडक्शन होता है कि जो इम्पल्स है वो जनरेट होकर के एक आर्टरियम से हमारे वेंट्रिकल्स में ट्रांसमिट हो रही है, देख लेते हैं। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे, हर एक कंडक्शन का जो हमारे पार्ट है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं एसए नोड की, ठीक है। ये एसए नोड क्या करता है और इसका रोल क्या है। ये एसए नोड सबसे पहले कहाँ लोकेटेड होता है, हमारे वॉल ऑफ द, लोकेटेड इन वॉल ऑफ राइट आर्टरियम, कहाँ पे, वॉल ऑफ राइट आर्टरियम। जो हमारा राइट आर्टरियम है ना, इसकी वॉल पे जो नोड है ये लोकेटेड होती है। अब ये क्या करती है, ये राइट आर्टरियम से लेफ्ट आर्टरियम में एक इम्पल्स ट्रांसमिट करती है इस तरीके से। अब इस वाले आर्टरियम में तो करेगी ही, साथ ही साथ मैं इसको मिटा देती हूँ, साथ ही साथ ये दोनों तरफ के जो हमारे आर्टरियम है ना, इसमें एक सिग्नल भेजेगी जिसको हम बोलते हैं इम्पल्स। जो इम्पल्स हम बोल रहे हैं एक्चुअली में दैट इज द इलेक्ट्रिकल इम्पल्स। अब सबसे पहला क्वेश्चन अराइज यहाँ पे क्या होता है, ये इम्पल्स तो चलो मैंने मान लिया कि एसए नोड जनरेट कर रही है, लेकिन एसए नोड कैसे जनरेट कर रही है, आखिर ऐसा क्या फीचर है हमारे हार्ट में जो कि वो इम्पल्स जनरेट हो रहा है। एक सबसे इंपॉर्टेंट फीचर हमारे हार्ट में है कि हार्ट ट्रांसप्लांट के ड्यूरेशन में हमारे हार्ट में नर्व्स की जरूरत नहीं होती है। जब हार्ट ट्रांसप्लांटेशन होता है तो उस कंडीशन में न्यूरॉन्स की जरूरत ऐसा उतनी ज्यादा नहीं होती है, थोड़ा वो सिमिलर अब उससे इजी हो जाता है। ऐसा क्यों है, क्योंकि जो हमारा हार्ट अगर हम बॉडी से बाहर भी निकाल देते हैं तो कुछ टाइम तक ये रिदम करता रहता है, बीट करता रहता है। इसका बेसिक रीजन है हमारा एसए नोड। एसए नोड की खासियत ये है कि ये हमारे हार्ट का एक पेस मेकर है। पेस मेकर का मतलब कि ऐसा सिग्नल, ऐसा स्विच जो जिसको वायर की जरूरत नहीं है, वो कॉन्टिन्यूअसली इम्पल्स जनरेट कर सकता है एक टाइम पीरियड तक। बॉडी से बाहर निकालने के बाद एक टाइम पीरियड तक वो इम्पल्स जनरेट कर सकता है, ठीक है। अब यही इम्पल्स जनरेट करने का इसका फीचर होता है कि हार्ट ट्रांसप्लांटेशन के ड्यूरेशन में हमको नर्व्स की भी जरूरत नहीं होती है, ये ट्रांसप्लांटेशन जो है वो इजीली हो जाता है। अब ये जो एसए नोड है इसका फीचर होता है कि ये ऑटो रिदमिसिटी इंड्यूस करता है, ऑटो रिदमिसिटी, ये इसका फीचर है।
ऑटो रिदमिसिटी का मतलब क्या है कि जो हमारा एसए नोड है ना, ये सेल्फ रिदम जनरेट कर लेता है, मतलब इसको किसी सिग्नल की जरूरत नहीं है ज्यादा, ये ज्यादातर किसी सिग्नल पे डिपेंड नहीं है कि वो सिग्नल इंड्यूस होगा तो ही एसए नोड जो है वो इंपल्स जनरेट करेगा, नहीं, एसए नोड ऑटो रिदम जनरेट करता है, ठीक है। एंड इसी वजह से जो हमारा हार्ट है वो कॉन्टिन्यूअस बीट करता रहता है, सिंपल बात ये है। तो ऑटो रिदमिसिटी का मतलब क्या है, ऑटो मतलब सेल्फ, रिदम का मतलब है कि बीट, तो सेल्फ बीट करता रहता है हमारा हार्ट, किसकी वजह से, एसए नोड की वजह से। और एसए नोड क्या करता है, ये इंपल्स जनरेट करता है, क्या करता है, इट जनरेट इंपल्स, इट जनरेट इंपल्स, ठीक है। एंड ये इंपल्स क्या करती है, दैट प्रोपोगेट, ये कहां जाती है, ये इंपल्स राइट आर्टरियम से लेके लेफ्ट आर्टरियम में भी जाती है, दैट प्रोपोगेट फ्रॉम राइट आर्टरियम टू लेफ्ट आर्टरियम, लेफ्ट आर्टरियम, मतलब कि ये इंपल्स हमारी एसए नोड से जो जनरेट हो रही है राइट आर्टरियम से निकल के लेफ्ट आर्टरियम में भी स्प्रेड होगी। अब ये इंपल्स करेगी क्या, ये इंपल्स आप बोल सकते हैं रिस्पॉन्सिबल होती है आर्टरियम के कॉन्ट्रैक्शन के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे कि एसए नोड की जो इंपल्स जनरेट हो रही है वो राइट आर्टरियम से लेफ्ट आर्टरियम में जा रही है एंड दोनों आर्टरियम एक साथ कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं। और अगर आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट, आर्टरियम क्यों कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, ताकि जो वो उनमें जो ब्लड फिल हुआ है, ठीक है, अब दोनों में अलग अलग ब्लड फिल होगा, इस वाले राइट आर्टरियम में वीन्स आकर के ब्लड को ड्रॉप करेंगी और ये लेफ्ट वाले आर्टरियम में हमारे जो पल्मोनरी वीन्स हैं, पल्मोनरी वीन्स, ठीक है, वो आकर के इसमें ब्लड को ड्रॉप करेंगे, ठीक है। तो अब दोनों तरफ में ही हमारा ब्लड फिल है, तो अब उस ब्लड को हमें फोर्स से वेंट्रिकल में पुश करना है। तो वो फोर्स कहाँ से लेकर के आए कि आर्टरियम का ब्लड भाई सीधे से वेंट्रिकल्स में चला जाए। कोई नलका तो लगा नहीं है कि भाई यहाँ से आर्टरियम से ऐसे ब्लड इसमें एंटर कर जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। इसको यहाँ पे एक फोर्स चाहिए जो आर्टरियम से ब्लड वेंट्रिकल्स में लेकर के आए, तो वो फोर्स हमारा एसए नोड ही जनरेट करता है और उस फोर्स की वजह से दोनों आर्टरियम क्या होंगे, कॉन्ट्रैक्ट होंगे। जब आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो वो जो ब्लड है वो आपके वेंट्रिकल्स में फिल हो जाएगा। वो फोर्स जो है वो एसए नोड ही जनरेट कर रहा है, वो इंपल्स से ही आ रहा है वो फोर्स, राइट। सो एसए नोड क्या करेगा, इट प्रोपोगेट द इंपल्स फ्रॉम राइट आर्टरियम टू लेफ्ट आर्टरियम, this results in, it's not may, this results in contraction of both arteria। ये चीज हमको याद रखना कि दोनों तरफ के आर्टरिया में एक साथ ही कॉन्ट्रैक्शन होगा। दिस रिजल्ट्स इन कॉन्ट्रैक्शन ऑफ बोथ आर्टरिया आफ्टर फिलिंग ऑफ ब्लड, आर्टरिया आफ्टर फिलिंग ऑफ ब्लड, यानी कि ये तभी कॉन्ट्रैक्ट होंगे जब इन दोनों में ब्लड की फिलिंग हो जाएगी, तभी कॉन्ट्रैक्ट होंगे। जब ब्लड की फिलिंग हो जाएगी तो एसए नोड इंपल्स जनरेट करेगा, एसए नोड इंपल्स जनरेट करेगा तो दोनों तरफ के आर्टरियम क्या होंगे, कॉन्ट्रैक्ट होंगे। एंड कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद क्या होंगे, द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ बोथ आर्टरिया रिजल्ट्स इन force the blood into ventricles। दोनों तरफ के आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो फोर्स से जो ब्लड हमारा किसमें एंटर करेगा, वेंट्रिकल्स में ऐड करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज हमारी बहुत कॉमन है कि हमें पता है कि आर्टरियम अगर कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो ब्लड हमारा फोर्स के थ्रू कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद जो ब्लड हमारा वेंट्रिकल्स में पुश होगा। तो इतना हमारा काम कौन करता है, एसए नोड। अच्छा, अगर हमारे हार्ट से एसए नोड अगर हटा दिया जाए तो हमारे हार्ट की जो ऑटो रिदमिसिटी है वो रिड्यूस आएगी, मतलब वो चली जाएगी, क्योंकि पूरे हमारे हार्ट में जो रिदम जनरेट हो रही है, जो इंपल्स जनरेट हो रही है, उसका मेन पावर है, जो आप बोल सकते हैं कि जो पूरे हमारे हार्ट में इंपल्स जनरेट हो रही है ना, उसका मेन स्विच, जो मेन पावर है वो है एसए नोड। अगर इस एसए नोड को ही हटा दिया जाए तो पूरे हमारे हार्ट में इलेक्ट्रिसिटी की जो सप्लाई है वो डंप हो जाएगी, राइट। तो अब आपने सुना होगा कि जब कुछ लोगों को पेसमेकर लगाया जाता है, वो पेसमेकर क्या है, एक ऐसा ही इलेक्ट्रिकल आप बोल सकते हैं कंपोनेंट लगा दिया जाता है जो इंपल्स जनरेट करने का काम करता है। वो ऐसे लोगों में लगाया जाता है जिनका जो एसए नोड जो है वो वर्किंग नहीं है।
तो भाई ऐसे तो पूरे हमारे हार्ट में बिजली की सप्लाई चली गई। तो उस कंडीशन में हम पेस मेकर लगाते हैं, इलेक्ट्रिकल पेस मेकर। हालांकि हमारे ऐसे नोड को पेस मेकर ही बोलते हैं, नेचुरल पेस मेकर है जो भगवान ने दे के भेजा है। सो वहां पे हम इलेक्ट्रिकल पेस मेकर लगा करके फिर हमारे आप बोल सकते हैं कि आर्टिफिशियल वे से पूरे हमारे हार्ट में इम्पल्स को ट्रांसमिट करवा दिया था और हार्ट के हमारा पंप करने लगता है। तो ऐसे नोड का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है, ये क्या करता है, इम्पल्स को जनरेट करता है एंड वो इम्पल्स हमारे दोनों तरफ के आर्टरियम में सेंड होती है। देन दोनों आर्टरियम क्या होते हैं, एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होंगे। कॉन्ट्रैक्ट लेकिन तभी होंगे जब दोनों में ब्लड की फिलिंग हो चुकी होगी, और इम्पल्स भी तभी जनरेट होते हैं जब ब्लड फिल हो चुका होता है। ब्लड फिलिंग होगा, इम्पल्स जनरेट होगी, दोनों तरफ के आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट होंगे एंड देन वो जो ब्लड है आर्टरियम से जाएगा हमारे वेंट्रिकल्स में। ठीक है, यहाँ पे आके हमारा एसिड का काम खत्म हो जाता है। अब क्या होता है इसके बाद, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा एवी नोड। एवी नोड का दूसरा नाम क्या है, दैट इज अ आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर नोड। आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर नोड। अब इसका मेन काम क्या है, देखो अब ऐसे नोड कहता है कि ऐसे नोड ने अपना सिग्नल राइट और लेफ्ट आर्टरियम दोनों में स्प्रेड किया, लेकिन साथ ही साथ ये अपना सिग्नल एवी नोड को भी ट्रांसमिट करता है। ये क्या है हमारी, ये एवी नोड है, यहाँ पे मैंने बनाया नहीं है, मैं बना देती हूँ, एवी नोड। तो ये जो ऐसे नोड अपना सिग्नल किसको ट्रांसमिट कर रही है, एवी नोड को। ठीक है, अब ये एवी नोड क्या करेगा, ये एवी नोड थोड़ा सा अपर साइड में लोकेटेड होता है। अब यहाँ में दोनों वेंट्रिकल्स को कॉन्ट्रैक्ट करवाना है। ठीक है, कैसे होंगे, तो ये जो इम्पल्स है ये एवी नोड से ट्रांसफर होकर के एंड वेंट्रिकल्स में स्प्रेड, मतलब एवी नोड बेसिकली इस इम्पल्स को ट्रांसमिट करता है दोनों बंडल ऑफ हिस में। इसका बहुत ज्यादा, इसका बस इतना रोल है कि जो इम्पल्स इसको ऐसे नोड से जनरेट मिली वो इम्पल्स को बंडल ऑफ हिस में ट्रांसमिट करना। ठीक है, अब सो एवी नोड ट्रांसमिट द इम्पल्स फ्रॉम ऐसे नोड टू एवी नोड। ठीक है, ट्रांसमिट द इम्पल्स फ्रॉम ऐसे नोड टू, सॉरी, एवी नोड ट्रांसमिट द इम्पल्स फ्रॉम ऐसे नोड टू बंडल ऑफ हिस, ऐसे नोड टू बंडल ऑफ हिस। इसका काम इतना होता है कि बंडल ऑफ हिस में हमारे इम्पल्स को ट्रांसमिट करना। अब थर्ड काम आता है हमारे बंडल ऑफ हिस का। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आएगी, जो साउंड ऑफ हर्ट, हम देखेंगे किस स्टेप पे, बंडल ऑफ हिस, यानी कि इम्पल्स हमारी पहले इससे ऐसे एवी, अब ये दोनों ब्रांच में डिवाइडेड है जिसको हम बोलते हैं बंडल ऑफ हिस। इम्पल्स हमारी बंडल ऑफ हिस में आ गई। अब बंडल ऑफ हिस क्या करेगा, ये जो इम्पल्स आई, इस इम्पल्स को दोनों तरफ, क्योंकि दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स की वॉल के पास ये वायर अटैच है, तो ये जो इम्पल्स है दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स में स्प्रेड करेगा। ठीक है, कौन, बंडल ऑफ हिस। तो इस बंडल ऑफ हिस के थ्रू दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स में इम्पल्स हमारी क्या ट्रांसमिट होगी, एंड ये ट्रांसमिशन की वजह से क्या होगा, दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स क्या होंगे, कॉन्ट्रैक्ट होंगे। ठीक है, अब ये कॉन्ट्रैक्शन भी कब होगा, जब ऐसे नोड से इम्पल्स हमारी एवी नोड में जाएगी। ठीक है, एवी नोड जब वो इम्पल्स हमारी बंडल ऑफ हिस को ट्रांसमिट कर रहा होगा, उस ड्यूरेशन में हमारे आर्टरियम से फिलिंग हो रही होगी हमारे वेंट्रिकल्स में। मतलब एक साथ दो काम होंगे, पहला तो एवी नोड से बंडल ऑफ हिस में इम्पल्स ट्रांसफर होगी और आर्टरियम से वेंट्रिकल में ब्लड की फिलिंग होगी इस तरीके से। ठीक है, ये ब्लड है आपका, तो इस तरीके से ब्लड की फिलिंग होती रहेगी और जब तक एवी नोड से बंडल ऑफ हिस में जो इम्पल्स है वो ट्रांसमिट हो रही है। अब बंडल ऑफ हिस में जैसे ही इम्पल्स आपकी ट्रांसमिट होगी तब तक वेंट्रिकल्स में ब्लड की फिलिंग हो चुकी होगी, है ना, एक साथ दो काम हो रहे हैं। अब क्या होगा कि वेंट्रिकल्स में जैसे ही ब्लड फिल हो जाएगा, अब क्या करना है कि ब्लड मान लीजिए इधर फिल हो गया, तो अब ये जो फ्लैप्स है हमारे, जो जिनको हम बोलते हैं यहाँ पे दो वॉल्व होती हैं, ये हमारी राइट साइड में हमेशा होती है ट्राइकस्पिड, राइट ट्राई, राइट ट्राई, मतलब राइट का उल्टा ट्राई, राइट ट्राई। ठीक है, सो राइट साइड में हमेशा होती है हमारी ट्राइकस्पिड वॉल्व, ये वॉल्व होती है, और बाएं साइड में हमारी होती है हमेशा बाइकस्पिड वॉल्व, बी से बाएं, बी से बाइकस्पिड, टी से ट्राई एंड राइट। ठीक है, तो बाएं साइड में होती है हमारी बाइकस्पिड वॉल्व। जैसे ही दोनों वेंट्रिकल्स में ब्लड की फिलिंग
फिलिंग हो जाएगी ना, अब ये ब्लड क्या करेगा, दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स को क्लोज कर, दोनों तरफ के वॉल्स को क्लोज कर देगा, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से। अब दोनों तरफ के जो वेंट्रिकल्स हमारे क्या हो गए, ये क्लोज्ड हो गए। फोर्स से, किसके फोर्स से, ब्लड के फोर्स से। ठीक है, अब ये ब्लड के फोर्स से दोनों वेंट्रिकल अब क्लोज हो चुके हैं, इनमें ब्लड की फिलिंग हो चुकी है। अब क्या करवाना है, अब करवाना है वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन। कैसे होगा वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन, जाहिर सी बात कैसे होगा कि जो बंडल ऑफ हिस में जो इम्पल्स आई है, अब वो इम्पल्स इस वेंट्रिकल्स को कॉन्ट्रैक्ट करने में हेल्प करेगी। सिंपल सी बात इतनी है। देखिए क्या क्या हुआ, सबसे पहले बंडल ऑफ हिस में क्या है हमारी, इम्पल्स। एज द इम्पल्स transmit from AV node and from AV node to bundle of His, the filling of ventricles from blood is taking place, is taking place। ठीक है, फिर क्या होगा, as the blood fills in ventricles, it force the tricuspid and bicuspid valve, it force the tricuspid and bicuspid valve to close, उनको क्लोज करने के लिए फोर्स करेगी, टू क्लोज। ठीक है, अब यहाँ पे हमारी हार्ट की पहली साउंड जनरेट होगी जिसको बोलते हैं लब साउंड। दो तरह की साउंड जनरेट होती है हमारे हार्ट में, एक लब डब लब डब लब डब ऐसे करके जो साउंड आती है, जो पहली साउंड है जिसको हम बोलते हैं लब साउंड, वो साउंड यहाँ पे जनरेट होगी। कैसे, सो tricuspid and bicuspid valve close, closing of the tricuspid and bicuspid valve make first heart sound जिसको हम बोलते हैं S1। ठीक है, इतनी बात हमको समझ में आ गई कि यहाँ पे वेंट्रिकल्स में ब्लड फिल होगा, हार्ट दोनों तरफ की जो वॉल्स है हमारी क्या होंगी, क्लोज होंगी, और यहाँ पे जो बंडल ऑफ हिस है उसमें तब तक क्या होगा, इम्पल्स हमारी ट्रांसमिट हो रही होगी। अब दोनों ही बंडल ऑफ हिस में जैसे ही इम्पल्स ट्रांसमिट हो जाएगी तब होगा कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकल्स। ठीक है, एंड क्लोज टू द, अब क्या होगा, अब होगा हमारा कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द बोथ वेंट्रिकल्स, दोनों में ब्लड की फिलिंग हो चुकी है, एबी आपकी ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व क्लोज हो चुकी है, एंड दिस रिजल्ट्स इन increase pressure in both ventricles, ठीक है। अब एक चीज और आपको याद रखनी है कि दोनों वेंट्रिकल्स में प्रेशर अभी बढ़ेगा। अभी कॉन्ट्रैक्शन का एक फेज हमको अभी थोड़ा सा छोड़ना है। कैसे कि जब बंडल ऑफ हिस में इंपल्स ट्रांसमिट होगी तो अभी दोनों वॉल्स क्लोज होंगी और प्रेशर जो है वेंट्रिकल्स में अभी इंक्रीज होना है। अभी कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा क्योंकि वेंट्रिकल्स की वॉल क्या है, बहुत मोटी है, ठीक है। तो अभी इनमें कॉन्ट्रैक्शन इतना इजीली नहीं होगा जब तक कि पूरे वेंट्रिकल्स की वॉल्स में इंपल्स ट्रांसमिट नहीं हो जाए, तब तक दोनों वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट नहीं होंगे। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि दोनों तरफ की इधर के पोर्शन तक हमारे, आप बोल सकते हैं कि इंपल्स ट्रांसमिट हुई है कुछ इधर तक, लेकिन अभी इधर का पोर्शन हमारा बचा हुआ है। ये कैसे होगा कि जब बंडल ऑफ हिस अपनी इंपल्स परकिंजे फाइबर्स में ट्रांसमिट कर देंगे तब जाके परकिंजे फाइबर्स वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन करेगा, ठीक है। मतलब कि वेंट्रिकल्स में जो भी बंडल ऑफ हिस है वो इंपल्स को प्रोपोगेट तो करेगा,
लेकिन ब्लड की फीलिंग भी होगी, बहुत तरह के, दोनों तरफ के जो हमारे आप बोल सकते हैं वॉल्स है वो क्लोज्ड भी होंगे, लेकिन अभी वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन अभी रुकेगा। क्यों रुकेगा? पहले वेंट्रिकल्स में प्रेशर अराइज होगा, जब तक प्रेशर नहीं बढ़ेगा तब तक वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट नहीं होंगे। आपने पढ़ा होगा, अगर आप ईसीजी आपने पढ़ा होगा तो कुछ एक इस तरीके की इंपल्स जनरेट होती है, इस तरीके से। क्या है वो इंपल्स कि आपने क्यू आर एस करके, तो ये जो प्रेशर है ना, इतनी हाई पीक का जो प्रेशर अराइज हो रहा है, ये किसकी वजह से हो रहा है? वेंट्रिकल्स में हाई अमाउंट ऑफ प्रेशर की वजह से। वो प्रेशर कब अराइज होगा? जब दोनों तरफ के हमारे वॉल्स क्लोज होंगे, चारों तरफ के वॉल्स क्लोज होंगे, ठीक है, ये वॉल्व और यहाँ पे भी मैंने 2 वॉल्स बनाई हैं, वो सारी वॉल्स क्लोज होंगी और अभी ब्लड की फीलिंग हो चुकी होगी। तब जब पूरा रास्ता बंद होगा वेंट्रिकल्स का, तब वेंट्रिकल्स में और पूरी तरीके से इंपल्स जब ट्रांसमिट होगी, तब नेक्स्ट प्लेस में हमारा जो परकिंजे फाइबर्स है वो भी इंपल्स लेके जब इसकी वॉल्स में लेकर के आ जाएगा, तो पूरे हमारे वेंट्रिकल्स में इंपल्स स्प्रेड हो जाएगी। उस कंडीशन में हमारे जो वेंट्रिकल्स हैं वो करेंगे कॉन्ट्रैक्ट। सो जो लास्ट का स्टेप हमारे परकिंजे फाइबर्स हैं, वो परकिंजे फाइबर्स वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, सो यहाँ पे अभी जब बंडल ऑफ हिस हमारे दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स में प्रेशर इंक्रीज करने का काम करेंगे, इंपल्स तो ट्रांसमिट भी करेंगे, लेकिन उस इंपल्स की वजह से प्रेशर इंक्रीज होगा। ठीक है, एंड फिर फोर्थ आता है हमारा बंडल ऑफ हिस, परकिंजे फाइबर्स। फोर्थ आता है हमारा परकिंजे फाइबर्स। परकिंजे फाइबर्स क्या करेंगे कि जो इंपल्स है उसको दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स की वॉल्स में इजीली स्प्रेड करेंगे। ठीक है, दे स्प्रेड the impulse from bundle of His to walls of ventricles, and this results in contraction of the heart, contraction of the ventricles. ठीक है, यानी कि वेंट्रिकल्स में जो कॉन्ट्रैक्शन होगा अब लास्ट वाले जो हमारे परकिंजे फाइबर्स हैं इनकी वजह से होगा। सिंपल सा बात इतना है। ठीक है, तो अब यहाँ पे जो वेंट्रिकल्स में प्रेशर इंक्रीज होगा उसकी वजह से अब क्या होगा? अब यहाँ पे दूसरा चीज हमको ध्यान देना है, दूसरी हार्ट की जो साउंड हमारी जनरेट होगी यहीं पे। परकिंजे फाइबर्स ने दोनों तरफ के जो हमारे वेंट्रिकल्स हैं इनमें भी आप बोल सकते हैं कि इंपल्स को स्प्रेड किया, और वेंट्रिकल्स इस इंपल्स की वजह से और प्रेशर की वजह से अब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, अब कॉन्ट्रैक्ट करके वो ब्लड को क्या पुश करेंगे। कहाँ? 2 जगह ब्लड पुश होगा। एक हमारा होता है यहाँ पे जिसको मैंने बोला है एओर्टिक वॉल्व, ये कहाँ होगी? इसको हम बोलते हैं एओर्टिक वॉल्व। ठीक है, और ये जो है हमारी, इसको हम बोलते हैं क्या? सेमी लूनर वॉल्व। इधर लिख देती हूं, सेमी लूनर वॉल्व। सेमी लूनर वॉल्व कहाँ होगी? जो हमारी पल्मोनरी आर्टरी है, जो लंग्स में ब्लड लेकर के जाएगी, है ना, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है जो हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में है, ये ब्लड हमारे लंग्स में जाना है उसको प्यूरिफाई होने के लिए। ठीक है, तो ये हमारी सेमी लूनर वॉल्स हमारी पाई जाएंगी पल्मोनरी आर्टरी में। कहाँ? पल्मोनरी आर्टरी में। ये आर्टरी, पल्मोनरी वीन्स, ब्लड सर्कुलेशन ऑफ आर्टरी, सारा मैं अपने प्रीवियस लेक्चर में एक बार पूरा डिस्कस कर चुकी हूँ। आप वो, मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप प्लीज वो वीडियो देख लीजिएगा ताकि आपको ज्यादा क्लियर हो जाए। ठीक है, सो पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड हमारा जाएगा, एंड इधर से हमारे राइट वेंट्रिकल, जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, यहाँ पे हमारा जो ब्लड जाएगा किसमें जाना है? एओर्टा में। ठीक है, किसमें जाना है? एओर्टा, ये वाला जो है इसको हम बोलते हैं एओर्टा। तो अब यहाँ पे भी हमारी वॉल्व है जिसको हम बोलते हैं एओर्टिक वॉल्व, यानी कि दोनों ही जगह पे वॉल्व है। ये वॉल्व का रोल क्या है कि ब्लड जो जब एक बार इस आर्टरी में आ जाए इस तरीके से, ठीक है, और एक बार जो इस एओर्टा में आ जाए, ये वापस से वेंट्रिकल में बैक फ्लो ना हो जाए। ठीक है, तो उस कंडीशन में यहाँ पे वॉल्व्स होती हैं ताकि जो ब्लड है वो ऊपर से वापस से वेंट्रिकल्स में बैकवर्ड फ्लो ना जाए, तो भाई वहां पे एक वॉल्व लगा के क्लोज कर दिया जाता है, इसी को हम बोलते हैं वॉल्व्स। ठीक है, ये बैकवर्ड फ्लो ऑफ हार्ट को रोकती हैं।
तो दो वॉल्स हैं, एक हमारी सेमीलूनर वॉल यहाँ पे जो पल्मोनरी आर्टरी में रहेगी, एंड एक हमारा होगा यहाँ पे एओर्टिक वॉल जो एओर्टा जहाँ से शुरू हो रहा है वहां पे रहेगी, ताकि एओर्टा वाला ब्लड वेंट्रिकल्स में ना आ जाए लेफ्ट वेंट्रिकल में, और ये पल्मोनरी आर्टरी वाला ब्लड जो हमारे राइट वेंट्रिकल में ना आ जाए, इसके लिए रोकने के लिए। तो अब जैसे ही ब्लड दोनों में एंटर करेगा ना, तुरंत से दोनों वॉल्स क्या हो जाएंगी, क्लोज्ड होंगी। देखिए दोनों तरफ की जो वॉल्स हैं वो क्लोज रहेंगी, पहले ओपन रहेंगी, जैसे ही ब्लड इसमें दोनों में चला जाएगा तो दोनों तरफ की वॉल्स क्या हो जाएंगी, क्लोज्ड हो जाएंगी। Closing of semilunar valve and aortic valve results in the second sound of the heart, that is called dub sound, है ना। तो मैं यहाँ पे लिख भी देती हूँ, closing of the semilunar valves and aortic valves to prevent the backward flow of blood in both left and right ventricle, results in the second heart sounds, that is called S2। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा हार्ट का कंडक्शन, इस तरीके से हमारे हार्ट की साउंड जो है वो जनरेट हुई है। होप यू अंडरस्टैंड वेरी वेल, आई एम ट्राइंग माई बेस्ट। ओके, सो हमने क्या क्या पढ़ा, कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट। ये एक ऐसा सिस्टम है हमारे हार्ट का जो हमारे पूरे हार्ट में इम्पल्स को ट्रांसमिट करने का काम करता है। वो इम्पल्स का मेन काम क्या है, हमारे हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन हो, और वो कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन की वजह से पूरे हमारे हार्ट में ब्लड की पंपिंग हो, ठीक है, एक फोर्स जनरेट हो। तो इसमें हमारे 4 बेसिक पार्ट है। पहला हमारा होता है एसे नोड, जो कि हमारे राइट आर्टरियम में यहाँ पे लोकेटेड होता है, जो कि इम्पल्स को स्टार्टिंग से ट्रांसमिट करने का काम करता है। एंड ये इम्पल्स हमारे राइट एंड लेफ्ट दोनों तरफ के आर्टरियम में ट्रांसमिट होती है, जिसकी वजह से दोनों आर्टरियम क्या होंगे, कॉन्ट्रैक्ट होंगे। ठीक है, इनमें ब्लड की फिलिंग हो चुकी होगी तभी ये कॉन्ट्रैक्ट होगा। दोनों आर्टरिया चाहे वेंट्रिकल तभी कॉन्ट्रैक्ट होता है जब ब्लड फिल हो जाता है, तो दोनों में ब्लड की फिलिंग हो चुकी होती है, एंड उस इम्पल्स की वजह से दोनों आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट होंगे। आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो उनका जो ब्लड है हमारे इस वेंट्रिकल्स में आएगा। उस कंडीशन में जो एसी नोड है अपनी इम्पल्स एवी नोड को दे देगा, ठीक है, जो यहाँ पे आर्टरियम एंड वेंट्रिकल्स के बीच में प्रेजेंट है। ये आर्टरियम जो एवी नोड है ये 2 तरफ की ब्रांचेस में डिस्ट्रीब्यूट होता है, जिसको हम बोलते हैं बंडल ऑफ हिस। ये बंडल ऑफ हिस क्या करता है, जो ये इतना पार्ट है हमारे वेंट्रिकल्स का उसमें इम्पल्स ट्रांसमिट करता है, ठीक है, एंड उसी ड्यूरेशन में ब्लड की फिलिंग हो रही होती है। एंड जैसे ही ब्लड की फिलिंग हो जाती है तो दोनों तरफ के जो वॉल्स हमारे ट्राइकस्पिड वॉल और बाइकस्पिड वॉल वो क्लोज हो जाते हैं, ब्लड उनको फोर्स से क्लोज कर देता है, ठीक है। तो उस कंडीशन में हमारी हार्ट की फर्स्ट साउंड जनरेट होती है, उसको हम बोलते हैं लब साउंड, S1 साउंड, ठीक है। उसके बाद बंडल ऑफ हिस से वो इम्पल्स हमारी परकिंजे फाइबर्स में स्प्रेड होती है। परकिंजे फाइबर्स हमारे दोनों तरफ के वेंट्रिकल्स की वॉल तक लोकेटेड होते हैं, जिसकी वजह से दोनों वॉल्स हमारी वेंट्रिकल्स की इम्पल्स चली जाती है, जिसके वजह से दोनों वेंट्रिकल्स हमारे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद अब क्या होगा कि कॉन्ट्रैक्शन होने के बाद ब्लड का फ्लो किस किस में जाएगा, एक हमारा जो हमारे राइट आर्टरियम है इसका ब्लड हमारे पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा, ठीक है, एंड जो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है उसका ब्लड हमारे एओर्टा में जाएगा। तो दोनों का ये ब्लड अलग अलग उसमें जा रहा है। तो एक यहाँ पे हमारे होते हैं सेमीलूनर वॉल्व, एक होते हैं हमारी एओर्टिक वॉल्व। सेमीलूनर वॉल्व में जब ब्लड जाएगा तो जब वॉल्व ओपन होगी एंड क्लोज होगी, जब क्लोजिंग ऑफ द वॉल्व ही साउंड आती है, ओपनिंग पे साउंड कभी नहीं आएगी, क्योंकि ओपनिंग पे कोई प्रेशर जनरेट नहीं होता है। जब क्लोज होता है ना तब प्रेशर जनरेट होता है। तो क्लोजिंग ऑफ सेमीलूनर वॉल्व एंड एओर्टिक वॉल्व रिजल्ट्स इन द सेकंड हार्ट साउंड्स, ठीक है, जिसकी वजह से सेकंड हार्ट साउंड जो है जनरेट होता है, इसको हम डब साउंड बोलते हैं। सो इस तरीके से हमारे हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन, ये कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ये रिलैक्स होगा,
ये कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ये रिलैक्स होगा, ठीक है। और जो रिलैक्स होगा, अगर ये दोनों रिलैक्स है, इसमें ब्लड की फीलिंग होगी। अगर ये रिलैक्स हो रहा है, ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, तो इसमें ब्लड की फीलिंग होगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे कार्डियक ग्लाइकोसाइट्स, यानी कि डिजिटालिस डिजॉक्सिन का किस तरीके से हमारे हार्ट पे क्या इफेक्ट देता है। फिर हमारे 2-3 लेक्चर्स और बचे हैं कार्डियक फार्माकोलॉजी में, एंड देन फिर हम वो खत्म करने के बाद हम नेक्स्ट टॉपिक हमारी कीमोथेरेपी शुरू करेंगे। So thank you so much for the watching, and please subscribe the channel if you like the content. Thank you.